वालेकुम। आज हम बना रहे हैं चिकन अंगारा, जिसके लिए हमने लिया है आधा किलो चिकन। चिकन के बड़े पीस रख के हमने इस तरह से कट लगा लिए, जिस तरह के तंदूरी के रहते हैं पीस। ये है मलाई, जो फ्रेश क्रीम होती है, ये 3 बड़े चम्मच है। 2 बड़े चम्मच ऑयल, 200 ग्राम दही, 3 मीडियम साइज़ के टमाटर की प्यूरी, 3 मीडियम साइज़ के प्याज चॉप किए हुए फाइन चॉप, थोड़ा सा कोतमीर है जिसे हमने चॉप किया है, 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, और ये बादाम की प्यूरी है, आमंड की प्यूरी। इसे हमने बादाम को सोक करके रखा था, उसके बाद इसकी प्यूरी बना ली है। यहाँ कुछ ड्राई मसाले हैं, जिसमें आधा चम्मच गरम मसाला, सॉल्ट टेस्ट के हिसाब से, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, और ये एक कोयले का टुकड़ा है 3 इंच का। यहाँ पे कुछ हमने खड़े मसाले लिए हैं, जिसका हमें दरदरा सा पाउडर बनाना है। इसके लिए हमने 4 लाल मिर्च लिया है, आधा चम्मच अक्खा धनिया लिया है, आधा चम्मच काला मिर्च लिया है, और आधा चम्मच ज़ीरा। और यहाँ हमने लिए हैं 4 अंडे, जिसे हम उबाल लेंगे। पहले हम यहाँ पर एक पैन में जो हमने खड़े मसाले लिए थे, इसे ड्राई रोस्ट करेंगे। हमने रेड चिली को बीच में से 2 टुकड़े कर लिए हैं, ताकि अच्छी तरह से भून पाए। इसे अच्छे से भून लेना है। ये अच्छे से रोस्ट हो चुका है, इसकी स्मेल आना स्टार्ट हो गई है। अब हम इसे पाउडर बना लेंगे। ये देखिए, ये पीस के रेडी हो चुका है। इस तरह से हमें दरदरा से पीस लेना है। पैन में डालेंगे दही, इसके बाद हम डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। इसके बाद हम डालेंगे जो हमने गरम मसालों को पीसा था, पाउडर, जो हमने दरदरा पाउडर बनाया है वो। इसके बाद जो हमने पाउडर मसाले लिए थे वो हम इसमें ऐड करेंगे, डाल देंगे। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम इसे रखेंगे 15 मिनट के लिए। डालेंगे 1 पिंच फूड कलर, ऑरेंज फूड कलर। ये टोटली ऑप्शनल है, इसलिए मैंने इंग्रेडिएंट्स में आपको बताया नहीं। ये आप चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। इसे 15 मिनट के लिए रख देंगे। हम एक पैन को गर्म कर लेंगे, इसमें हम डालेंगे 2 चम्मच तेल। अब हम इसमें डालेंगे जो हमने चॉप ऑनियन कट किए हैं, इसे सॉफ्ट होने तक फ्राई कर लेना है। प्याज थोड़ी नरम हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे टमाटो प्यूरी। इसे भी अच्छी तरह से भून लेना है, जब तक कि ऑयल सरफेस पे ना आ जाए। ये अच्छी तरह से भून चुका है, ऑयल भी सरफेस पे आ चुका है। अब हम इसमें डालेंगे मैरिनेटेड चिकन। इसे भी हाई फ्लेम पे अच्छी तरह से भून लेना है। तकरीबन हमने इसे 3 मिनट तक भून लिया है अच्छी तरह से हाई फ्लेम पे। अब हम इसे लो फ्लेम पे ढक के रख देंगे, जब तक कि हमारा जो चिकन है वो सॉफ्ट ना हो जाए। चिकन के सॉफ्ट होने तक हम इसे ढक के रख देंगे। 20 मिनट बाद हमने इसे खोल के चेक किया है, चिकन सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे जो हमने बादाम का पेस्ट बनाया था वो। फ्लेम को हाई कर देंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे। दो मिनट भूनने के बाद इसे फिर से हम 5 मिनट के लिए ढक के रख देंगे स्लो आंच पे, ताकि जो काजू का कच्चापन है वो चला जाए, बादाम का। फ्लेम को हाई कर दिया है और इसके बाद हम इसमें डालेंगे क्रीम। ये फ्रेश क्रीम है, आप चाहे तो होममेड क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं, जो दूध पे की मलाई होती है। 2 मिनट अच्छे से फ्राई करने के बाद फ्लेम को हमने कर दिया है ऑफ। ये हमारा चिकन अंगारा बन के रेडी है, बट अभी भी इसमें थोड़ा काम बाकी है। अब हम क्या करेंगे, जो ये चिकन के पीस हैं इसे हम अलग से प्लेट में निकाल लेंगे। हमने चिकन के पीस को अलग से निकाल लिया है और यहाँ एक पैन को प्री हीट किया है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। जैसे ऑयल गर्म हो जाएगा, हम चिकन के पीस को इस पर फ्राई कर लेंगे, जैसे तंदूरी फ्राई करते हैं। चिकन के पीस को अच्छे से दोनों तरफ से फ्राई कर लेना है। यहाँ एक तरफ मैंने कोयले को जलने के लिए रख दिया है गैस पे। चिकन को पलट लेंगे। ये देखिए, तंदूरी जैसे इससे मार्क्स आना स्टार्ट हो गए हैं। हमें इसे हाई फ्लेम पे सिर्फ ये मार्क्स आने का वेट करना है, क्योंकि चिकन हमारी ऑलरेडी पक चुकी है।
और अगर इसे ज़्यादा टाइम तक रखेंगे तो फिर ये चिकन हार्ड हो जाएगा। ये चिकन बन के रेडी हो चुका है। अब फ्लेम को ऑफ कर देंगे और जो चिकन के जो पीस है वो हम ग्रेवी में वापस से डाल देंगे। ये देखिए चिकन के पीस हमने इसमें ट्रांसफ़र कर दिए हैं। अभी इसे अच्छे से एक मिक्स देंगे। अब सेंटर में एक प्लेट रखेंगे और इस पे रखेंगे जला हुआ कोयला। अब इस पे डालेंगे हम थोड़ा सा घी। ये देखिए इस पे हमने घी डाल दिया है और अब हम इसे ढक के रख देंगे। कम से कम इसे 5 मिनट के लिए रख देना है ताकि जो कोयले का स्मोक है वो इसमें आ जाए। और इसके बाद हम आपको करके दिखाते हैं प्लेटिंग। अब हम इसको ढक्कन हटा देंगे और ये जो कोयले की प्लेट है इसे बाहर निकाल देंगे और अब इसकी प्लेटिंग करेंगे। ये देखिए ये बनके रेडी हो चुका है हमारा चिकन अंगारा। इसको हमने कटी हुई कोतमीर से और ये अदरक के जूलियन से डेकोरेट किया है। और ये जो हमने बॉयल एग लिए थे उसे हमने इस तरह से इसमें डाल दिया है। आप इसे ग्रेवी में भी मिक्स कर सकते हो। मैंने इसे डेकोरेट करने के लिए बाहर रखा है, अदरवाइज़ इसे ग्रेवी के साथ ही सर्व किया जाता है। हमारी इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा। अस्सलाम वालेकुम।